जिन्हें भी खांसी होती है आपको क्या करना है, वहां पे हल्दी आती है, कच्ची हल्दी को घिसा, उसका पानी निकाला 2 चम्मच, उसमें 3-4 पत्तियां तुलसी की घोल ली और इसका पानी सुबह शाम पियो, बहुत आराम मिलेगा तुलसी का। ठीक है, हल्दी को घिस के पानी निकाल लिया ना उसका, उसको आधा कप गर्म पानी में डालो और उसमें 3-4 पत्तियां तुलसी डाल दो और उसको सिप सिप करके पियो 2 बार, तुरंत आराम। ठीक है।